बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपके साथ जिस कहवा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो बदलते मौसम में आपको बहुत फ़ायदा देगा। जैसे कि इस खुश्क मौसम में गले का दर्द, फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम, सीने का इन्फेक्शन बहुत वायरल है, तो इससे आपको बहुत जल्द अफाका होगा। सिर्फ आपने समझना ये है कि इस कहवे में आपने कितनी चीज़ें कितनी मिकदार में यूज़ करनी है। सबसे पहले जो इसमें इंग्रेडिएंट हम यूज़ करेंगे वो अदरक है। अदरक एंटीबायोटिक है। ये आपके जिस्म में जितनी भी सोजिश होती है उसको ख़त्म करती है और सर्दियों में कुदरती तौर पर आपके जिस्म को वार्म करती है। ये कितनी मिकदार में यूज़ करना है, कितने कहवे के लिए, वो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे हम 3 कप कहवा बनाएंगे, यानी कि 3 कप पानी के डालेंगे। बाद में उसको कितना पकाना है वो मैं आपको बताऊंगी। इसमें हम डालेंगे 3 टेबलस्पून अदरक। आपने इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है और उसके बाद इसको हावन दस्ते में आपने कूट लेना है, ताकि जो इसमें जूसेस निकलेंगे वो ज़ाया बिल्कुल नहीं होने चाहिए। इसको कूटने का ये मतलब है ताकि इसका जो पानी है वो अच्छी तरीके से हम निचोड़ लें। इसके पानी में ही सारे फ़ायदे होंगे। ये देखिए, हवन दस्ते में हम जब इसको कूटेंगे तो ये जो इसका रस होगा वो बिल्कुल भी ज़ाया नहीं होगा। इसी रस को हमने यूज़ करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हमने एक पैन में पानी डाल देना है। यहाँ पे मैंने डाले हैं 3 कप पानी के। आपने इस कहवे को मीडियम फ्लेम पे पकाना है। जितना ज़्यादा ये पकेगा उतना ही अच्छा होगा। ये देखिए, इस तरह के 3 कप आपने पानी के डालने हैं और इसको मीडियम फ्लेम पे आपने गर्म कर लेना है। ये देखिए, जो इस तरह जब पानी होने लग जाएगा, इसमें से धुआं निकलने लग जाए, तकरीबन 2 से 3 मिनट के अंदर ये पानी आपका अच्छे से गर्म हो जाएगा। उसके बाद आपने फ्लेम को कर देना मीडियम और इस अदरक को आपने पानी में डाल देना है। ये देखिए, 3 टेबलस्पून अदरक है 3 कप कहवे के लिए। ये देखिए, इसको डाल के आपने मीडियम फ्लेम पे पकाना है, इसको शुरू कर देना है। साथ ही इसके साथ हम और भी चीज़ें डालना शुरू कर देंगे जो कि बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। यहाँ पे देखिए, मेरे पास 3 अदद काली मिर्ची हैं साबुत। अगर आप पाउडर फॉर्म में यूज़ करें तो 1/4 टीस्पून आपने यूज़ करनी है। उसके बाद 1 टीस्पून हमारे पास सौंफ है, ये आप पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं और साबुत भी। उसके बाद हम इसमें डालेंगे 1 पिंच हल्दी। देखिए, हल्दी भी बहुत अच्छी होती है, ये भी आपके जिस्म में जितनी भी इन्फेक्शन और सोजिश होती है उसको ख़त्म करती है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दालचीनी। ये मेरे पास छोटी है तो 2 टुकड़े हम यूज़ करें, अगर बड़ी है तो आप 1 टुकड़ा डाल दें। अब इन सारी चीज़ों को डालने के बाद आपने इसको अच्छे से मिक्स कर देना है और इसको मीडियम फ्लेम पे आपने इतना पकाना है कि ये 3 कप कहवा जो है ना, पकने के बाद 2 कप रह जाए, इतना आपको पकाना है। ये देखिए, इसका कलर कितना अच्छे से चेंज हो गया। जितनी भी हमने चीज़ें डाली थी उस सारे के जूसेस इस कहवे में शामिल हो गए हैं। इन सारे जूसों को अच्छी तरह से निकल जाना चाहिए। ये देखें, इतना आपने इसको पकाना है। इस तरह आपने इसको फेंटते रहना है बीच में, तो तब आपका कहवा बहुत अच्छे से बन के रेडी होगा। आपने इन चीज़ों का बहुत ख्याल रखना है कि कितनी पानी में आपने कितनी चीज़ें डालनी है। उसके बाद हम इसको छलनी में छान लेंगे। तो ये 2 कप बन के रह गया है। ये देखिए, इसका कलर बहुत अच्छा है। अगर आप चाहें तो इसमें ग्रीन जो टी होती है उसकी भी 1-2 पत्ते इसमें शामिल कर सकते हैं। ज़्यादा नहीं करना क्योंकि ये फिर बहुत खुश्क हो जाएगा कहवा। देखिए, इसमें अगर आप चाहें तो गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन हम इसको बहुत हिफाजत से भरपूर बना रहे हैं तो इसमें हम शहद यूज़ करेंगे। 1 कप कहवे में 1 चम्मच शहद का हम यूज़ करेंगे। गर्म ही आपने डालना है ताकि अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। जितनी भी आपके इस सर्दियों में प्रॉब्लम्स आपको फेस करने पड़े, आपको एंटीबायोटिक भी खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये कहवा आपने हाफ़ कप सुबह और हाफ़ कप रात को सोते वक्त पी लेना है, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। और अगर आपको फ़ायदा है तो दोस्तों और अज़ीज़ों में शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।